देखिए मलिंगा के सामने ये सब बैट्समैन गिर रहे हैं। ओहो, खाली यॉर्कर पे यॉर्कर, स्मिथ भी इसको नहीं खेल पाए और ये तो सीधे जरी पे ही मारते हैं। और ये बांग्लादेशी भी फुस, ऑस्ट्रेलियान भी, ऑस्ट्रेलिया को ये धो भाई, ये धोनी के सामने ओहो हेलीकॉप्टर में छक्का स्टेट में। फिर मलिंगा हंस रहे और फिर से लॉन्ग ऑफ के ऊपर से स्टेट में। ये तगड़ा पार्टनरशिप बनाते हुए और एक और सारे के सारे हो रहे थे विकेट आउट और ये हेलीकॉप्टर में उड़ा रहे एकदम। मलिंगा भी हो गया दंग।